अस्सलाम वालेकुम जी। आबद एग्रीकल्चर में आप दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। लाहौर की ट्रैक्टर मार्केट की ताज़ा तरीन अपडेट्स और आज मार्केट के जो ज़्यादा तरीन रेट्स हैं वो आज आप दोस्तों के साथ शेयर करते हैं। जो दोस्त अभी भी चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि रोज़ाना की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही कई बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को मिलता रहे। मार्केट में इस वक्त फ़िलहाल जो है मुकम्मल तौर पर तमाम जो ट्रैक्टर हैं वो शार्ट हैं और ज़्यादातर जो है वो 240 और 300 260 जो है वो मार्केट के अंदर नहीं मिल रहे। दूसरी जानब 385 जो है वो आपको मुकम्मल तौर पे मार्केट के अंदर मिलेंगे। इसके अंदर जनरल पैंथर और सर्विस टायर तीनों जो है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं। कंपनी की जानब से भी इस वक्त 240 और 260 जो है वो नहीं दिया जा रहा और कोई वजूहात भी जो है वो इस वक्त सामने नहीं आ रही कि क्या वजूहात हैं। और रेट्स के वाले से अगर बात करें तो चूँकि 385 मार्केट के अंदर अवेलेबल है, चूँकि मार्केट के अंदर 385 है तो इस वजह से उसकी उसी का जो रेट है वो मार्केट के अंदर दिया जा रहा है। अगर कंपनी रेट की बात की जाए तो मार्केट में 385 जो कंपनी की प्राइस है वो 37,07,000 रुपये है और मार्केट के अंदर सिर्फ 385 ही अवेलेबल होने की वजह से 385 की भी कीमत जो है वो बढ़ी हुई है। और अगर रेट्स के हवाले से बात करें तो पैंथर टायर के साथ ये आपको मिलेगा तकरीबन 37,15,000 रुपये का। अगर आप सर्विस या जनरल टायर के साथ लेना चाहते हैं तो ये आपको मिलेगा 37,30,000 से 35,000 रुपये का। तो 2024 मॉडल आपको मिलेगा बिल्कुल फ्रेश और फ्रेश जो है वो आप डेट के अंदर अगर आप 385 लेना चाहते हैं तो मार्केट के अंदर आपको मिल जाएगा। बाकी फ़िलहाल 240 और 260 मार्केट के अंदर अवेलेबल नहीं है। बाकी अगर रेट्स के वाले से बात करें तो 240 जो है ये 22,22,000 रुपया है और 260 जो है ये तकरीबन 27,39,000 रुपया है। तो इंशाल्लाह नई नई एक अपडेट्स के साथ मिलेंगे दोबारा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।